إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وقال جل وعلا في مقام آخر لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اسلامي بھائیو بزرگو نوجوانو عزیز بچو اور پردہ نشین خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی دو الگ الگ سورتوں سے دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں اور ان دونوں آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا ہے. ایک آیت سورۃ التوبہ کی سیکنڈ لاسٹ آیت ہے جس کے اندر اللہ رب العالمین نے اس بات کا تذکرہ کیا لقد جاءکم رسول من انفسکم، اے لوگو تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک رسول آیا ہے. جس رسول کی خوبی یہ ہے عزیز علیہ ما عنتم کہ وہ چیزیں جو تمہیں پریشان کرتی ہیں تو تمہاری پریشانیوں سے اس رسول کو تکلیف ہوتی ہے. حریص علیکم، اور دوسری خوبی یہ ہے کہ وہ تمہارے تعلق سے بڑے حریص ہیں. اور تیسری خوبی یہ ہے بالمؤمنین رؤوف الرحیم، مومنوں پر بڑے مہربان ہیں، بڑے مشفق ہیں، بڑے رحم کرنے والے. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تین خوبیوں کا تذکرہ کیا ہے. پہلی خوبی یہ ہے کہ جو رسول تمہارے درمیان آئے ہیں وہ رسول اتنے عظیم ہیں اور وہ رسول اتنے بہترین ہیں کہ اگر تمہیں کوئی رنج پہنچے تو تمہارا رنج ان کا رنج ہوتا ہے، تمہاری تکلیف ان کی تکلیف ہوتی ہے، تمہارا دکھ ان کا دکھ ہوتا ہے، تمہارا درد ان کا درد ہوتا ہے. اور دوسری خوبی ہے حریص علیکم کہ وہ تمہارے تعلق سے بڑے حریص ہیں، تمہیں فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں، تمہیں فائدہ پہنچانے کے لیے راستے تلاش کرتے ہیں، تمہارے لیے بڑے حریص ہیں. اور اسی حرص کا اور اسی فائدہ پہنچانے کی خواہش کا نتیجہ تھا کہ اللہ رب العالمین نے تمام پیغمبروں کو یہ اختیار دیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر نبی کو ایک دعا کا اختیار دیا گیا اور پہلے سے ہی اس دعا کی قبولیت کے بارے میں کہہ دیا گیا، جو بھی مانگو گے تمہیں ملے گا، امت کے تعلق سے جو بھی مانگو گے تمہیں ملے گا. ہر نبی نے اپنی اس دعا کا آپشن اسی دنیا میں لے لیا
तमाम नबियों ने उस दुआ को इसी दुनिया के अंदर मांग लिया, लेकिन मैंने उस दुआ को अपनी उम्मत के लिए बाकी रखा है। मैं अपनी उम्मत के लिए आखिरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करूँगा। ये हिर्स है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि वो अपनी उम्मत को फ़ायदा पहुँचाना चाहते। और बिलमुमिनीना रऊफुर रहीम, अल्लाह ने तीसरी खूबी बयान की कि वो मोमिनों पर बड़े मेहरबान हैं, बड़े मुशफिक हैं, बड़ी रहमतें हैं उनकी मोमिनों पर। इसीलिए अल्लाह ने कहा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। ए प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको पूरी कायनात के लिए रहमत बना करके भेजा है, पूरी कायनात के लिए रहमत का पैगंबर बना करके भेजा है। और दुनिया जानती है, कायनात जानती है, तारीख के सफहात बताते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर किस्म के लोगों पर, हर किस्म की चीज़ों पर अपनी रहमतें लुटाई हैं। जानवर हो, कोई और मखलूक हो, इंसान हो, औरतें हों, मर्द हों, बच्चे हों, जिन्नात हों, इसी तरीके से और कोई मखलूकात में से कोई और किस्म हो, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ पर, हर किस्म की मखलूक पर अपनी रहमतें लुटाई हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी कायनात के लिए रहमत है। मेरे भाई और बुज़ुर्गों, ये रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो चुका है हमारे यहाँ। इस ताल्लुक़ से ये महीना इस एतबार से लोगों के दिमाग में रहता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी महीने के अंदर पैदा हुए। ये महीना इस एतबार से हम और आपको याद रहता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसी महीने की 12 तारीख को इंतकाल हुआ। ये महीना हमें इस एतबार से भी याद रहता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कौल के मुताबिक इसी महीने के अंदर मक्का से मदीना की जानिब हिजरत की। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के तीन अहम वाक़यात इसी महीने के अंदर पेश आते हैं। लेकिन क्या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत सिर्फ पैदाइश तक है? क्या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हमारे लिए बस काफ़ी हो गई कि हम प्यारे नबी की विलादत का जश्न मनाएं? या प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से सिर्फ मोहब्बत का इजहार करें, हमारे दिलों में सिर्फ मोहब्बत हो, अमली दावा ना हो, अमली तकाजे ना हो, और वो मोहब्बत जो हम और आप से चाहती है वो सारी चीज़ें हमारे अंदर ना हो। मेरे भाई और बुज़ुर्गों, आइए जानते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो हमें मोहब्बत है वो मोहब्बत कैसी होनी चाहिए, और फिर उस मोहब्बत का जो तकाजा है वो तकाजा हमें और आपको किस तरीके से पूरा करना है। हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल हुआ कि आप सहाबा, ये आपकी पूरी जमात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसी मोहब्बत करती थी? उन्होंने जवाब दिया कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नज़दीक हमारी फैमिली से, हमारे बाप से, हमारी माँ से, हमारी औलाद से, हमारे ख़ानदान से, और प्यास की हालत में ठंडे पानी से जो इंसान को मोहब्बत होती है उस मोहब्बत से कहीं ज़्यादा हम प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किया करते हैं। आप तसव्वुर करें कि प्यास की हालत में सख्त धूप हो, प्यास लगी हो, उस वक्त ठंडे पानी की जो लज्जत होती है, जो आपको ठंडा पानी मज़ा देता है, वो मोहब्बत जो आपके दिलों में ठंडे पानी के ताल्लुक से होती है। सहाबा कहते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गवाही देते हैं कि हमारे दिलों में, हमारे जहनों दिमाग में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे बाप, हमारी माँ, हमारी औलाद, हमारी फैमिली, हमारे माल, हमारी जायदाद, हमारा ओहदा, हमारा मनसब, हमारी सारी चीज़ें, और यहाँ तक कि ठंडे पानी से ज़्यादा हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते थे। सहाबा क़ुरान की अमली तफसीर थे। सहाबा ए किराम क़ुरान की बातों को अपनी ज़िंदगी के अंदर अपना लिया करते थे। अल्लाह ने कहा कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम, आठ चीज़ों का अल्लाह ने नाम लिया। मोहब्बत कैसी होनी चाहिए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से? अल्लाह ने कहा कि अगर तुम्हारे बाप और माँ, तुम्हारी औलाद, तुम्हारी बीवियाँ या तुम्हारे शौहर, तुम्हारे भाई बहन, तुम्हारा ख़ानदान, तुम्हारा माल, तुम्हारी तिजारत, तुम्हारी बिल्डिंगें, आठ चीज़ों का नाम लिया और कहा अगर तुम्हारे दिलों में इन आठ चीज़ों की मोहब्बत, अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिह, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से ज़्यादा हो, दीन की मोहब्बत से ज़्यादा हो, फतरब्बसो, इंतज़ार करो, हत्ता यातिय अल्लाह बिअम्रिही, अल्लाह की तरफ से अजाब के आने का।
अल्लाह की तरफ से अजाब आएगा अगर हमें नबी से ज्यादा मोहब्बत नहीं होगी। अल्लाह की तरफ से अजाब आएगा अगर हम नबी की मोहब्बत को पीछे ढकेल दें और दुनिया की चीज़ों से हम ज़्यादा मोहब्बत करना शुरू कर दें। ये मोहब्बत होनी चाहिए हमें प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ये मोहब्बत होनी चाहिए हमें उस ज़ात से जिस ज़ात से अल्लाह मोहब्बत करता है, जिस ज़ात से अर्श वाला मोहब्बत करता है। और एक हदीस के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, फरमाया तीन चीज़ें जिस बंदे के अंदर हो वो ईमान का मज़ा पालेगा, वो ईमान की मिठास पालेगा। नंबर एक फरमाया अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब हो, सबसे ज़्यादा महबूब हो। और ये मोहब्बत जब किसी के दिल के अंदर पैदा होती है उसका ईमान बढ़ता है, ये मोहब्बत जब किसी के दिल के अंदर पैदा होती है वो अमली ज़िंदगी में आगे बढ़ता है, ये मोहब्बत जब किसी के दिल में पैदा होती है नमाज पढ़ने में उसे मज़ा आता है, ये मोहब्बत जब किसी के दिल में पैदा होती है दीन की बातों को सुनने में मज़ा आता है, ये मोहब्बत जब किसी के दिल में पैदा होती है अर्श वाले से उसकी मोहब्बत में इजाफा होता है, ये मोहब्बत जब किसी के दिल में बैठ जाए दीन की बातों पर अमल करना उसके लिए आसान हो जाता है। मेरे भाइयों हमारे दिलों में नबी की मोहब्बत नहीं है, और अगर है तो हम सिर्फ जबानी दावे करते हैं, हम सिर्फ जबानी दावे करते हैं हमें नबी से मोहब्बत है, लेकिन नबी से मोहब्बत का तकाजा क्या है, नबी से मोहब्बत हमसे किन चीजों का मुतालबा करती है ये हम और आप भूल जाते हैं। हमें यह हदीस तो याद है, नबी ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुन अहब्ब इलैही मिन वालिदिही व वलदिही व अन्नास अजमईन, तुम में से कोई उस वक्त तक पक्का मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसके नज़दीक उसके माँ बाप उसकी औलाद और दुनिया के तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ। यह हदीस हमें याद है, लेकिन इस हदीस का मफहूम क्या है, यह हदीस हमसे मुतालबा क्या करती है हम और आप भूल जाते हैं। यह हदीस हमसे इस बात का मुतालबा करती है कि अगर नबी को अपना महबूब मानते हो, अगर नबी को अपना महबूब कहते हो, अगर नबी से मोहब्बत का दावा है तो सिर्फ दावे के पर ज़िंदगी मत गुजारो, सिर्फ ज़बानी दावे मत करो, बल्कि ज़बानी दावे के साथ साथ अमली मैदान में कदम रखो। और ये मोहब्बत हम और आप से किन बातों का तकाजा करती है, किन चीज़ों का तकाजा करती है, नंबर एक ये मोहब्बत हमसे किस चीज़ का तकाजा करती है कि हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब करें, आपका एहतराम करें, आपकी इज्जत करें। अल्लाह ने कुरान में फरमाया इन्ना अरसलना का शाहिदा व मुबशिरा व नज़ीरा, फरमाया ए प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको गवाह बना करके, खुशखबरी देने वाला बना करके और डराने वाला बना करके भेजा है, लितुमिनु बिल्लाहि ताकि ए मोमिनो तुम अल्लाह पर ईमान लाओ, व रसूलिही उसके रसूल पर ईमान लाओ, व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु और अपने नबी की इज्जत करो, उनका मकाम समझो, उनका नाम एहतराम और वक़ार से लो, उनकी मुकम्मल तौर से इज्जत करो, व तुसब्बिहूहु बुकरतन व असीला और उस ज़ात की सुबह और शाम तस्बीह बयान करो जिसने तुम्हारे लिए इस रसूल को भेजा है। रसूल का भेजना इस दुनिया में प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना ये पूरी कायनात पर अल्लाह का एहसान है, एहसान है, हमें इस बात पर भी अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। لقد من الله على المؤمنين अल्लाह ने मोमिनों पर एहसान किया कब, इذ بعث فيهم رسولا من انفسهم जब उनके दरमियान उन्हीं में से एक रसूल अल्लाह ने भेजा। नबी का दुनिया में आना ये अल्लाह का हमारे ऊपर सबसे बड़ा एहसान है, इसलिए अल्लाह ने कहा कि जो हमने रसूल को भेजा है ना तो इस रसूल के दुनिया में आने की बुनियाद पर अल्लाह के एहसान को तस्लीम करते हुए सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह बयान करो। पहला तकाजा यह है नबी से मोहब्बत का कि हम नबी का अदब करें, नबी का एहतराम करें। और नबी का एहतराम कैसे, अल्लाह ने सूरतुल हुजरात में कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फौक सौतिन नबी, ऐ ईमान वालो नबी की आवाज़ से अपनी आवाज़ ऊँची मत करो। नबी दुनिया में जब जिंदा थे कहा नबी की आवाज़ से तुम्हारी आवाज़ ऊंची नहीं होनी चाहिए, नबी बोल रहे हो तुम भी बोल रहे हो तो नबी की आवाज़ से ऊंची आवाज़ नहीं होनी चाहिए, और जब नबी खामोश हो जाएं और सिर्फ तुम बोल रहे हो वला तजहरू लहू बिल कौल
तब भी तुम्हारी आवाज बुलंद नहीं होनी चाहिए। याद रखो, अगर बुलंद हो गई तो अंतहबत अमालुकुम, तुम्हारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे और तुम्हें महसूस भी नहीं होगा। यह नबी का अदब है। नबी जब दुनिया में जिंदा थे, अल्लाह ने कहा बोलना है तो धीमी आवाज में बोलो, पस्त आवाज में बोलो, नबी की आवाज से ऊपर तुम्हारी आवाज नहीं जानी चाहिए। और जब नबी दुनिया से चले गए तो अल्लाह ने क्या कहा, ला तजालू दुआ अर रसूल बैनकुम कदुआ इबादिकुम बादा। उसी कुरान की आयत है, सूरतुन नूर की। अल्लाह ने कहा रसूल का नाम ऐसे मत लो जैसे तुम आपस में एक दूसरे को पुकारते हो, आपस में एक दूसरे को बुलाते हो, ऐसे नबी का नाम मत लिया करो मोहम्मद। नहीं, ये अदब नहीं है, ये अदब नहीं है, ये एहतराम नहीं है। सहाबा ने अदब किया, पूरी तारीख उठा करके देख, सहाबा में से किसी ने कभी भी नबी को सिर्फ मोहम्मद कह के नहीं बुलाया। जब भी नाम लिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाम लिया अदब से। हाँ, गांव देहात के लोग आते थे तो कहते थे मोहम्मद, देहाती थे, बद्दू थे, दिमाग और अक्ल कम हुआ करती थी, उस एतबार से वो बोला करते। लेकिन सहाबा जो वहां आपके आसपास रहा कर, कभी किसी ने इस तरीके से नाम नहीं लिया जैसे हम आपस में एक दूसरे का नाम लेते। ये अदब है, ये अदब है। और अल्लाह ने कुरान में एक जगह क्या कहा, जिस लफ्ज से, जिस वर्ड से, जिस जुमले से नबी की शान में गुस्ताखी का अंदेशा भी हो, ऐ ईमान वालों उस लफ्ज के इस्तेमाल से अपने आप को बचाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तकूलू राइना वकूलू ज़ुरना वस्मऊ वलिलकाफिरीना अज़ाबुन अलीम। एक लफ्ज को जिसको यहूदी गलत तरीके से इस्तेमाल करते थे, मुसलमानों को अल्लाह ने वो लफ्ज़ का इस्तेमाल करने से मना कर दिया और कहा तुम्हें इस लफ्ज़ के इस्तेमाल की ज़रूरत नहीं है। ये नबी का अदब है। और आगे बढ़ें नबी के अदब के हवाले से, मोहब्बत अगर सच्ची हो तो मोहब्बत अदब मांगती है, मोहब्बत इज्जत मांगती है। आप अपने घर में अपनी बीवी से या बीवी शौहर से मोहब्बत करें, आप अपनी औलाद से मोहब्बत करें, लेकिन इस मोहब्बत का तकाजा आप पूरा ना करें। और ये मोहब्बत जो इज्जत मांगती है, वो इज्जत आप ना दें बल्कि आप उसको अजीबो गरीब तरीके से बुलाएं, आप टपोरियों की तरह नाम ले, आप जो है बदमाशों औबाशों की तरह, चोर उचक्कों की तरह आप नाम ले, इज्जत न दे, तो इस मोहब्बत का कोई फायदा नहीं, इस मोहब्बत का कोई फायदा नहीं। उरवा बिन मसूद सकफी, मशहूर वाकया है, सुलह हुदैबिया के मौके से आए, उस वक्त मुसलमान नहीं थे, काफिरों की तरफ से आए, काफिरों की तरफ से सफीर बन करके आए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पहुंचे, बातचीत हुई, उसके बाद वापस गए काफिरों के दरमियान, अपने लोगों के दरमियान, और कहा लोगों जो कुछ देखा था जाकर के बयान कर दिया कि सहाबा कैसे इज्जत करते थे नबी की। कहा लोगों मैं बड़े बड़े दरबार गया हूं, मैंने रोम का दरबार देखा, मैंने ईरान का दरबार देखा, जो उस वक्त दो सुपर पावर ताकतें थी, हिरकल बादशाह के दरबार में गया, किसरा के दरबार में गया, हबशा के बादशाह के दरबार में जा चुका, बड़े बड़े बादशाहों के दरबार गया, लेकिन वल्लाह जो मंजर, जो चीजें मैंने नबी के दरबार में देखी वो मैंने किसी और दरबार में नहीं देखा। क्या देखा? कहा जो इज्जत नबी के सहाबा नबी की करते हैं, वो दूसरे बादशाहों की इज्जत उनके मसाहिब और उनके दरबार में आने वाले लोग नहीं करते। कहा क्या करते हैं, किस तरीके से इज्जत करते हैं, क्या देखा तुमने? कहा बात करते हैं तो आंख भर करके अपने नबी को देखते तक नहीं, आंख उठाकर आंख में आंख मिलाकर बात नहीं करते। ये इज्जत है, ये अदब है, ये एहतराम है। और जब नबी बोलते हैं ये बगैर कुछ बोले, अपनी जबान को हरकत किए बगैर खामोशी से अपने सर को झुकाकर उनकी बात पर अपने कान को धर लेते, वकादू यक्ततिलून अला वुदूइही। और कमाल की बात यह है कि जब नबी वजू करते हैं
तो उनके हाथों से गिरने वाले पानी को वो जमीन पर गिरने नहीं देते, बल्कि अपने हाथों में उसे लपक कर, उसे अपने हाथों में रख करके अपने जिस्मों पर मल लिया करते हैं, और ऐसा लगता है कि उस पानी को लेने में इनके दरमियान लड़ाई हो जाएगी। ये मंजर देखा और देखने के बाद उरवा बिन मसूद सकफी ने आखिर में कहा लोगो, जो लोग इतनी इज्जत अपने नबी की करते हैं और अपने लीडर और कमांडर की करते हैं, मुझे लगता है हम लोग ऐसे लोगों से मुकाबला नहीं कर सकते और ऐसे लोगों को हम शिकस्त नहीं दे सकते। ऐसे लोगों से मुकाबला करने की हमारे अंदर ताकत नहीं है, हमें ऐसे लोगों से दस्तबरदार होना चाहिए, ये अदब होना चाहिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये पहली बात। दूसरी बात, नबी से जो हमें मोहब्बत है, इस मोहब्बत का एक तकाज़ा ये है कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करें, मुकम्मल इत्तबा, मुकम्मल पैरवी। इसलिए कि قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني, अल्लाह कहते अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है, فاتبعوني, तो मेरी इत्तबा करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए अल्लाह ने कहलवाया, कहा अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो मेरी इत्तबा करो। अल्लाह की मोहब्बत को नबी की इत्तबा से जोड़ दिया गया। अगर नबी की इत्तबा करते हो तब तो तुम्हारी अल्लाह से मोहब्बत सच्ची, और अगर नबी से नबी की इत्तबा नहीं है तब तुम्हारी मोहब्बत का अल्लाह से जो दावा है वो दावा झूठा है। और इत्तबा कैसी होनी चाहिए? मर्जी वाली नहीं, जब चाहा ये कर लिया, जब चाहा वो कर लिया, जब चाहा जैसे चाहा जो कर लिया, नहीं। इत्तबा सहाबा के जैसी होनी चाहिए, इत्तबा सहाबा के जैसी होनी चाहिए। सहाबा कैसे इत्तबा करते थे? नबी नमाज पढ़ा रहे हैं, नमाज पढ़ा रहे हैं, नमाज की दूसरी रकात है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी दूसरी रकात के दौरान अपनी जूती या चप्पल जो भी आपने पहना था वो आपने अपने पैर से उतार करके साइड में रख दिया। सहाबा ने देखा, नजर पड़ी तो सहाबा ने भी अपनी अपनी जूतियां निकाल दी। गंदगी ना लगी हो तो आप जूते चप्पल में भी नमाज पढ़ सकते, तो सहाबा ने भी निकाल दिया। नमाज खत्म हुई, नबी ने पूछा तुमने अपनी अपनी जूतियां क्यों निकाल दी? कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने देखा कि आपने जूती निकाल दी तो हमने भी निकाल दी। नबी ने जवाब दिया, कहा कि दौराने नमाज जिब्रील मेरे पास आए और मुझे बताया कि आपकी जूती में गंदगी लगी हुई है, इसलिए मैंने निकाल दिया। तुम्हें निकालने की जरूरत नहीं थी, मैंने इस वजह से निकाला कि मेरे जूती में गंदगी लगी हुई थी। लेकिन सहाबा की इत्तबा देखें कि नबी ने किया बस काफी है, बस काफी है, और हम कोई बात सुने तो ये क्यों, नबी ने ऐसा क्यों किया, नबी ने वैसा क्यों नहीं किया, नबी ने इस तरीके से क्यों नहीं किया, नबी ने ऐसा क्यों कहा, नबी ने वैसा क्यों कहा। आप कौन होते पूछने वाले? आप कौन होते हैं पूछने वाले? वो हमारे लीडर, वो हमारे कमांडर, वो हमारे सरपरस्त, और वो हमारे सब कुछ, उनका कनेक्शन अल्लाह से। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू युहा, जो बोलते हैं अर्श वाले की के अल्फाज होते हैं, अर्श वाले की बातें होती हैं, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको दुनिया वालों के सामने रखते हैं। उन्होंने कह दिया आमन्ना वसद्दकना, इत्तबा करें, फॉलो करें, पैरवी करें। सहाबा ने देखा नबी ने जूतियां निकाल दी, निकाल दिया बगैर ये पूछे कि नबी आपने दौराने नमाज जूतियां क्यों निकाल दी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा नमाज पढ़ा रहे थे, दो ही रकात पर सलाम फेर दिया, ज़ोहर या असर की नमाज थी। सहाबा ने यह नहीं कहा कि आपने नमाज कम क्यों पढ़ाई, आपने नमाज क्यों पढ़ा कम क्यों पढ़ाई, ये सवाल नहीं किया। कहा कि आप अकुसिरती सलाह, क्या नमाज की तादाद कम कर दी गई है, यानी क्या रकात में तख़फीफ हो गई या आप भूल गए? सवाल ये नहीं कि आपने नमाज कम पढ़ाई है, सवाल ये है कि क्या नमाज में कमी हो गई है या आपको भुला दिया गया है। ये इत्तबा है, ये पैरवी है,
ये जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को, आपकी शख्सियत को, आपकी जात को फॉलो करना है कि चूं चेरा क्यों चुनांचा वाला जो है जुमला नहीं आना चाहिए। नबी ने कहा बस कह दिया, नबी ने जो कर दिया कर दिया। आमन्ना वसद्दकना, हमारे लिए उस पर ईमान लाना, उसकी तस्दीक करना, उसकी इत्तबा करना जरूरी है। ये दूसरा तकाजा। तीसरा तकाजा ये है मेरे भाई और बुजुर्गों कि हमें जिससे मोहब्बत होती है ना, हम उसका ज्यादा तस्करा करते हैं, जिससे भी होती है। आप जायज मोहब्बतें ले लें या आजकल दुनिया में चलने वाली जो है और दीगर मोहब्बतें जो है वो ले लें, जो भी मोहब्बतें, जिससे आपको मोहब्बत होती है या इंसान को मोहब्बत होती है उसका तस्करा ज्यादा करता है। जिस चीज से भी करे, इंसान से करे, जानवर से करे या नबाता, जिससे भी वो मोहब्बत करे उसका तस्करा ज्यादा करता। हमें अल्लाह से सबसे ज्यादा मोहब्बत है, हमें अल्लाह का तस्करा ज्यादा करना चाहिए। सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह, नमाजें पढ़ते हैं, अस्कार करते हैं, सारी चीजें करते हैं। और अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना चाहिए। और ये मोहब्बत का तकाजा ये है कि जिससे हमें मोहब्बत है उसका तस्करा हम ज्यादा करें, उसकी बातें ज्यादा हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे महबूब हैं, महबूब का तस्करा ज्यादा करना चाहिए। तस्करा ज्यादा कैसे होगा? दरूद भेजा करें, सलाम भेजा करें। आपका फायदा है, हमारा फायदा है उसमें। एक मर्तबा दरूद और सलाम भेजे, अल्लाह की तरफ से 10 रहमतें नाजिल होती, 10 गुनाह माफ होते हैं, 10 नेकियां मिलती हैं, 10 दर्जात आपका मकाम बुलंद कर दिया जाता है। कयामत के दिन नबी की शफाअत नसीब होगी और आपके हम गम, परेशानियां, तकलीफें और दुनिया में आने वाली मुसीबतें आपकी जिंदगी से अल्लाह इस दरूद की बरकत से दूर कर देगा। आपको नबी से मोहब्बत है, इस मोहब्बत का तकाजा यह है कि आप अपने महबूब का ज्यादा तस्करा करें। इसीलिए नबी ने उस शख्स को बखील कहा है कि जिसके पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा हो और वो नबी पर दरूद व सलाम ना भेजे। इसी तरीके से मेरे भाई और बुजुर्गों, इस मोहब्बत का एक तकाजा यह है कि हमारे दिलों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का शौक होना चाहिए, मुलाकात का शौक होना चाहिए हमारे दिलों में। सुनन नसई वगैरह की हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शौक का इजहार करते थे कि ऐ काश मैं अपनी उम्मत में बाद में आने वाले लोगों से मुलाकात कर पाता। शौक था नबी का। नबी हमारे लीडर हैं, हमारे पैगंबर हैं और वो हम सब से मुलाकात का शौक रखते हैं कि काश बाद में आने वाले लोगों से मैं मुलाकात कर पाता, बाद में आने वाले लोगों से मुलाकात कर पाता। और सही मुस्लिम की एक हदीस है, फरमाया मेरे नजदीक ज्यादा महबूब वो लोग हैं कि जो मेरे बाद आएंगे, और काश कि मैं उन लोगों से मुलाकात कर पाता, मैं उन लोगों से मिल पाता और मेरा और उनका आमना सामना हो पाता। तो जो नबी हमसे मुलाकात का शौक रखते हो, क्या वो नबी इस बात के मुस्तहिक नहीं है कि हम उस नबी से मुलाकात का शौक रखें? हमारे दिलों में शौक, हर एक को शौक है, हर एक को शौक है, लेकिन सिर्फ दिल में बात आई चली गई नहीं, ये मोहब्बत जो है उस मोहब्बत का आकाश मिल पाता। आकाश ओएस करनी नबी के जमाने में थे लेकिन मुलाकात नहीं हुई नबी से, तड़पते रह गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए पैगाम मिला कि माँ की खिदमत में लगे रहो, माँ की खिदमत में लगे रहो, लगे रहे, मुलाकात नहीं हो पाई। शौक होना चाहिए हमारे दिलों, जज्बा हो इस मोहब्बत, और मोहब्बत में ये चीज़ होती है, ये चीज़ होती है कि आप जो है किसी दूसरे दयार में रहने वाला बंदा है, सऊदी में कहीं और रहने वाला बंदा है, बड़ा मारूफ और मशहूर है किसी भी एतबार से, दुनियावी एतबार से, दीनी एतबार से, हमारे दिलों में उससे मुलाकात की तड़प हुआ करती है। ऐसे ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो हमारी मोहब्बत है, उस मोहब्बत का तकाजा ये है कि हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का शौक रखना चाहिए। और एक और बात इस हवाले से ये कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का तकाजा ये भी है कि हमें
इस बात की दुआ भी करना चाहिए या इस बात के लिए कोशिश करना चाहिए कि हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुराफ़क़त और आपका साथ नसीब हो जाए। रबिया बिन काब अलस्लमी बच्चे थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत किया करते थे, बड़ी खिदमतें की। नबी एक मरतबा बड़े खुश हुए और कहा, रबिया सल तुअता, जो मांगना है मांग लो, दे दिया जाएगा तुमको। नबी मुख्तार कुल नहीं थे, लेकिन अल्लाह से दुआ करते, रबिया जो मांगते अल्लाह से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर देते, रबिया को मिल जाता। तो उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी, असअलुका मुराफ़क़तका फिल जन्ना, मैं जन्नत में आपका साथ चाहता हूं। छोटा सा बच्चा, नन्ना सा, कहा जो मांगना है मांगो, सिर्फ एक चीज मांगो, असअलुका मुराफ़क़तका फिल जन्ना, जन्नत में आपका साथ चाहता हूं, आपकी मुराफ़क़त चाहता हूं। नबी ने कहा, वग़ैर ज़ालिका, कुछ और इसके अलावा? कहा नहीं, बस जन्नत में आपका साथ चाहिए। क्या कहा नबी ने? फाइन्नी अला नफ्सिका बिकसरति सुजूद, नफली नमाजें पढ़ा करो, इसके जरिए तुम जन्नत में मेरे करीब और मेरे साथ आ जाओ। नबी की मुराफ़क़त, नबी का साथ, इस चीज की तमन्ना हमें करना चाहिए और नबी से मोहब्बत का तकाजा भी है। जन्नत मिल जाना बड़ी बात है, लेकिन जन्नत में एक और जन्नत हो, जन्नत में आप एक और जन्नत में रहें, और ये वो जन्नत है कि आपको नबी का साथ, नबी की मुराफ़क़त मिल जाए, ये नबी से मोहब्बत का तकाजा है। साहबी आए, कह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में आप तो हमारे साथ हैं, लेकिन जब मैं जन्नत के बारे में सोचता हूँ तो मैं सोचता हूँ जन्नत में कहाँ आपका इतना ऊँचा मकाम, और कहाँ हम कहीं जन्नत में किसी कोने में रहेंगे, किसी जगह रहेंगे। यहाँ तो देख लेते हैं, मुलाकातें हो जाती हैं, कुछ सवाल कर लिया जाता है, उठना बैठना हो जाता है, मजलिसें हो जाती हैं, लेकिन जन्नत में आप इतने ऊंचे मकाम पर और हम। नबी ने क्या कहा? अंता मा मन अहबबता, कहा तुम उसी के साथ होगे जिससे तुम्हें मोहब्बत है। अपनी अपनी मोहब्बतें चेक करें हम, अपनी अपनी मोहब्बतें, और फिर उस मोहब्बत का जो तकाजा है, उस तकाजे को हम कितना निभाते हैं, सब हमें चेक करना चाहिए। हमें जिससे मोहब्बत होगी, जितनी मोहब्बत होगी, हम उसके उतना ही ज्यादा करीब रहेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर मोहब्बत है, वाकई मानों में मोहब्बत है, तो इस मोहब्बत के बुनियाद पर हम जन्नत में भी होंगे इंशाअल्लाह, और जन्नत में नबी के साथ होंगे, नबी की मुराफ़क़त होगी, नबी का साथ होगा, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ होंगे, नबी के साथ मजलिसें होंगी, नबी के साथ उठना बैठना होगा। लेकिन कब? जब इस दुनिया में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर हमने दीन की इत्तबा की होगी, दीन की तालीमात पर अमल किया होगा। ये नहीं कि रबीउल अव्वल आया, नबी का तज़किरा कर लिया, नबी के नाम पर अंगूठे चूम लिए, नबी के नाम पर आंखों को सेक लिया, नबी के नाम पर हमने गलत कारियां कर ली, नबी के नाम पर हमने दूसरों को सता लिया, और हमने ये सोच लिया कि हमने नबी से मोहब्बत का तकाजा जो था वो तकाजा हमने अदा कर दिया। हालांकि तारीख गलत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की बुनियाद पर जश्न मनाना ये गलत, नबी के नाम पर ईद मनाना ये गलत, नबी के नाम पर ये सारे काम करना ये गलत है। माफ़ करना, इससे हम और आपको जन्नत जन्नत मिलने वाली है, न जन्नत में नबी की रफाकत मिलने वाली है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। तो इस मोहब्बत का तकाजा ये है कि आप नबी से मोहब्बत के दावे में अपने आप को सच्चा साबित करें। शायर कहता है, तासिल इलाहा व अंत तुज़हिरु हुब्बहु, रब की नाफरमानी करते हो और उससे मोहब्बत का इजहार करते हो। रब से एक तरफ दावा है कि तुम्हें रब से मोहब्बत है और दूसरी तरफ तुम उसकी नाफरमानी करते हो। फिर आगे शायर कहता है, लौकान हुब्बु का सादिकन लाता हूँ, अगर तुम्हारी मोहब्बत सच्ची होती तो तुम अपने महबूब की बात मानते, इसलिए कि इन्नल मुहिब्बा लिमन युहिब्बु युतीउ, इसलिए कि एक बंदा जिससे मोहब्बत करता है उसकी बातें भी मानता है। आपको नबी से मोहब्बत है, हमें नबी से मोहब्बत है, ये मोहब्बत उसी वक्त सच्ची मानी जाएगी जब हम
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں، آپ کی پیروی کریں، آپ کی لائی ہوئی شریعت کے مطابق زندگی گزاریں، جو آپ نے کہا ہے وہ کریں، جو آپ نے کرنے کے لیے کہا اسے اپنی زندگی میں لائیں، اور جس سے آپ نے روک دیا اس سے اپنے آپ کو روک لیں۔ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، یہ محبت ہے، جو رسول نے دیا وہ لے لو اور جس سے رسول نے روک دیا اس سے رک جاؤ۔ اس ربیع الاول کے موقع پر یا اس مہینے میں ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آتی ہے، اور اسی مناسبت سے بہت سارے پروگرام کیے جاتے ہیں، لیکن صرف کچھ دنوں میں نبی کو یاد کر لینا یہ نبی کی محبت کے خلاف ہے، بلکہ 12 مہینے پوری زندگی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کرنا چاہیے۔ سیرت پڑھیں، نبی کی زندگی کو جانیں، نبی کی زندگی جانیں گے آخرت بنے گی، دنیا بنے گی۔ نبی کی زندگی جانیں گے صحابہ کرام کی زندگیوں کو سمجھیں گے، نبی کی زندگی جانیں گے دین پر عمل کرنا آسان ہوگا، نبی کی زندگی جانیں گے مصائب پر صبر کرنا آسان ہوگا، نبی کی زندگی جانیں گے آپ کے لیے دین کی باتوں پر عمل کرنا آسان ہوگا۔ لیکن افسوس یہ ہے ہم نبی کی سیرت نہیں جانتے، نبی کی زندگی نہیں جانتے، نبی کے بارے میں نہیں جانتے، بس یہ جانتے ہیں ایک نبی تھے، ایک رسول آئے تھے، ہم اس رسول کو مانتے ہیں، باقی اس رسول نے کیا کہا، کیوں کہا، کیسے کہا، اس رسول کا مقام کیا ہے، یہ ہم اور آپ نہیں جانتے ہیں۔ ہمیں جاننے کی ضرورت ہے، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نبی کے بارے میں جانیں گے نبی کا دفاع کرنا آسان ہوگا، نبی کی باتوں کو پھیلانا آسان ہوگا، اور نبی کو نہیں جانیں گے تو ایسے ہی دوسرا آپ کے نبی کے تعلق سے طرح طرح کی باتیں کرے گا، اور آپ صرف اپنے ہاتھوں کو ملتے ہوئے رہ جائیں گے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کوئی سچی بات آپ کی طرف سے دنیا والوں کے سامنے نہیں جائے گی۔ یہ اس خطبہ جمعہ کا پیغام تھا کہ ہمیں اگر نبی کی ذات سے محبت ہے تو اس محبت کا جو تقاضا ہے اس تقاضے کو بھی پورا کریں۔ یہ محبت جن چیزوں کا مطالبہ کرتی ہے وہ چیزیں ہماری زندگی میں آنا چاہیے اور ضرور آنا چاہیے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ ہم سبھی کو سنی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا کریم ہم سبھی کو قرآن و حدیث کی تعلیمات کو پڑھنے، سمجھنے، ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سبھی کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق دے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اور مکمل اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا کریم جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔